यार कल एक बुलेट वाला मेरे घर पे आया और बुलेट की आवाज मुझे काफी पसंद आई, इसलिए मैं उसे पैदल ही लेकर भाग गया। अपनी बाइक से आते टाइम मैं सोच रहा था कि काश ऐसी आवाज मेरी बाइक में भी होती। तभी मुझे एक कोल्ड ड्रिंक का कैन मिला और उसे उठाते ही मेरे दिमाग में एक आइडिया आया। मैंने वो कोल्ड ड्रिंक पीकर खाली कर दी और ऊपर के ढक्कन को प्लायर से हटा दिया और इसको एक तार से बांध दिया। अब तैयार है हमारा हथियार, जिसकी मदद से मैं अपनी गाड़ी को बुलेट बना सकता हूँ। मैंने इस हथियार को बाइक के साइलेंसर पर लगाया और जब एक्सीलेटर को खींचा तो उसकी आवाज बिल्कुल बुलेट के जैसे आ रही थी। आपको एक्सपेरिमेंट अच्छा लगा तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें।